मैम आपकी आवाज नहीं आ रही। रही मैम आवाज नहीं आ रही आ रही। ओके आवाज ओके, नहीं आ। ऑल हाँ राइट सर, बेटा, ऑल राइट ऑल राइट ऑल राइट। सो स्टूडेंट्स, टुडे अगेन वी आर गोइंग टू रिवाइज द एमसीक्यू। सो आई विल बी शेयरिंग एमसीक्यूज विद यू ऑन द स्क्रीन, ठीक है? देन विल डिस्कस। जस्ट वन मिनट। ऑल राइट स्टूडेंट्स, सो हेयर आर फ्यू क्वेश्चंस। See the first question, everyone. Equation of a line which is 5 units above the x-axis. Just raise your hand for the answers. Equation of line which is 5 units above the x-axis is what? Yes, who will tell? One Laksh. What about others? How many are there in the class? Anji Laksh, beta, bolo. Ma'am, y equals to 5. Y is equal to? Oh, sorry, x equals to 5. X equals to 5. Okay. Anyone else? The answer kya likha hai? Haan, to answer mention hai. Answer is y equal. Ye minus nahi hai, ye equals hai. You are saying x equals to 5, Laksh? So let us discuss. Look on the board, everyone. What is the question? The question is, what is the equation of the line? What is the equation of the line which is 5 units above the x-axis? Means the point is 5 units above the x-axis. X-axis ke upar 5 units. 1, 2, 3, 4, 5. Now it means the value of y is 5. So what is the equation? X is equal to 5. Nahi beta, equation aayegi y is equal to 5 because it is at the distance of 5 units above x axis ke upar 5 unit hai. Agar x axis ke upar 5 unit hai, matlab x kya hai 0, y ki value kya hai 5. So the equation will be y equals to 5. Is it clear? Yes, beta, I want the response, right? Fine. So, see the next question. Leave question number 2. Come to question number 3. The graph of the line x is equal to 5 is a line. If x is equal to 5, then what type of, what will be the correct option? So answers are given to you here. You can see parallel to the y-axis at a distance of 5 units from the origin. We will quickly discuss this MCQ. Then I will open the page where the answers will not be displayed. ठीक है? अगर x की value, मैं अपनी notebook पर draw करो, x की value 5 है, y की value क्या है बेटा? 0. तो आप अगर देखोगे y की value 1 पे भी x5, y की वैल्यू 2 पे भी x5, 3 पे भी x5, कुछ भी हो, इफ x इज इक्वल टू 5 देन द लाइन इज ऑलवेज पैरेलल टू x एक्सिस. फाइन, सॉरी, पैरेलल टू y एक्सिस. इफ एनी डाउट टू एनीवन यू कैन आस्क, देन आई विल मेक दैट ऑन द बोर्ड. यस, दिस इज धीरेन. मैम हम जो क्वेश्चंस हैं वो स्क्रीन शेयर है, वो विजिबल नहीं हो रहा. मिल गए हैं, क्या हुआ? मैम जो आप क्वेश्चंस पे स्क्रीन शेयर कर रहे हो वो विजिबल नहीं हो रहा.
अब देखो मैम स्क्रीन मैम अब हो रहा है। अच्छा ठीक है, तो आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया जो मैंने अभी बोला है? जस्ट वन मिनट, व्हाट आई विल डू, आई विल गिव यू द ऑप्शन टू अनम्यूट योर सेल्फ एंड स्पीक अप। ठीक है, तो आई हैव गिवन यू द ऑप्शन, किसी को कुछ पूछना है या कोई डाउट है खुद को अनम्यूट करेंगे और बोल देंगे। ठीक है, फिर म्यूट कर लेंगे। Now see the next question number 4. Which of the following is the equation of the line parallel to y-axis? Now whenever such question comes, आपने अपने mind में equation बनानी है parallel to y-axis. Parallel to y-axis का मतलब क्या है? Look on the board. Parallel to y-axis. This is parallel to y-axis. It means what? इट मीन्स हमारे पास x की कोई वैल्यू है और y क्या है? जीरो। x की कोई, इफ द लाइन इज पैरेलल टू x एक्सिस y एक्सिस सॉरी देन इट मीन्स व्हाट विल बी द इक्वेशन, इक्वेशन विल बी x इज इक्वल टू a। कि x जो है वो फिक्स्ड है, x क्या है? फिक्स्ड। y जीरो पे भी x फाइव, y वन पे भी x फाइव, y2 पे भी x5, y3 पे भी x5, तभी लाइन बनेगी ना पैरेलल टू y एक्सिस। अगर कोई लाइन y एक्सिस के पैरेलल है इसका मतलब उसका x वाला नंबर फिक्स है, y कोऑर्डिनेट x वाला नंबर फिक्स है बस। ठीक है, और अगर कोई जो लाइन है वो x एक्सिस के पैरेलल है इसका मतलब उसका y वाला कोऑर्डिनेट क्या है? फिक्स। x की वैल्यूज जो मर्जी हो। Is it clear? Next, any point on the line y is equal to 3x is of the form. Y is equal to 3x means आप x की वैल्यू जो डालते हो y की वैल्यू क्या हो जाएगी उससे थ्री टाइम्स। सो यू कैन सी ओनली द a ऑप्शन इज द करेक्ट ऑप्शन। अगर आप x को a डालते हो तो y की वैल्यू क्या आएगी? 3a। अदरवाइज इसमें से कोई भी ऑप्शन सेटिस्फाई नहीं होती। सो द करेक्ट ऑप्शन इज द ऑप्शन a। दिस इज योर एनसीईआरटी क्वेश्चन। To which equation does the graph represent? देखो इसमें क्या है, ग्राफ में एक पॉइंट आपका कोऑर्डिनेट है 2.2 और एक है -2.1। So these both points should satisfy the equation. Both the points should satisfy the equation. So आप पुट करके देखोगे, जैसे इसमें पुट करोगे, इसमें पुट करोगे, मान लो अगर एक पॉइंट सेटिस्फाई करता है और दूसरा पॉइंट सेटिस्फाई नहीं करता देन आल्सो बेटा मींस वो इक्वेशन उस ग्राफ की नहीं है, दोनों पॉइंट सेटिस्फाई करने चाहिए। तो द करेक्ट ऑप्शन इज 8y - 6x = 4। यू कैन एज द आंसर्स आर गिवन सो दैट्स व्हाई आई एम क्विकली डिस्कसिंग दीज एमसीक्यूज। ठीक है, अब खोल ही लिया ये तो इसको छोड़ेंगे नहीं। अच्छा ये फाइव इयर्स अगो ए वॉज थ्राइस एज ओल्ड एज बी एंड 10 years लेटर ए शैल बी ट्वाइस एज लीव दिस क्वेश्चन। See question number 8. Any point of the form a comma a always lies on the graph of the equation. A comma a means x की value क्या है? a। हाँ जी लक्ष्य बोलो बेटा। Unmute yourself and speak. D option x equals to minus y मतलब x equals to minus y equation line। हाँ
अगर कोई, हाँ बिल्कुल ठीक है बेटा, आंसर्स तो यहाँ पर अब गिवन ही है ना, तो कोई डाउट है आपको तो पूछ लो, मतलब दोनों इसको सेटिस्फाई करने चाहिए, ये जो पॉइंट है इक्वेशन को सेटिस्फाई करने चाहिए, और ये जो गिवन पॉइंट है किसको सेटिस्फाई करता है, डी ऑप्शन को। द लीनियर इक्वेशन दिस हैज ऑब्वियसली, द लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल हैज इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशंस। आगे देखिए, द ग्राफ ऑफ द इक्वेशन दिस कट्स द एक्स एक्सिस, कल भी आपके साथ ये क्वेश्चन डिस्कस किया था, अगर कोई इक्वेशन एक्स एक्सिस को कट करती है मींस वो एक्स को टच कर रही है, तो उसका वाई वाला क्या होगा, जीरो, वाई कोऑर्डिनेट विल बी जीरो, सो इफ वी पुट वाई जीरो वी गेट एक्स इज इक्वल टू थ्री। यू कैन सॉल्व इन दिस इक्वेशन, इफ यू पुट वाई जीरो वी गेट एक्स थ्री, सो द आंसर इज 3,0। For two lines, 2x plus 1, this and this, if the x coordinate of the common point is 1, what is the y coordinate? For two lines, this and this, if the x coordinate of the common point is 1, what is the y coordinate? कहते दो लाइंस है, मींस एक ही ग्राफ में जैसे दो लाइंस है हमारे पास, दो इक्वेशन है, हमारे पास कोई ग्राफ है, इसमें एक इक्वेशन की ये लाइन हो गई, एक इक्वेशन की और दूसरी इक्वेशन से हमारे पास ये लाइन आ गई, दोनों में x1 कॉमन पॉइंट है, x1 क्या है कॉमन पॉइंट, तो y की वैल्यू क्या होगी, क्या करोगे दोनों इक्वेशन में x की वैल्यू का पुट करोगे 1, फिर आप देखोगे y की वैल्यू सेम आएगी, दैट इज -1। देखो क्वेश्चन जरा, आई होप इट इज क्लियर टू यू, आप पुट करके देखो सारे बच्चे, x को 1 पुट करो, देखो दोनों इक्वेशन में आपके पास y की वैल्यू आएगी -1। चले आगे, which of the following ordered pair, इसको ordered pair भी बोलते हैं, x comma y जो coordinates हमारे होते हैं, जो point है उसको हम क्या बोलते हैं, ordered pair, it is a solution, तो point put करके देखोगे जो इसको satisfy, ये equals to होगा बेटे, ठीक है, x minus 2y equals to 6। चलो आगे, leave this question, we can discuss also, chalo ye 13 question try karo sare। The sum of a two digit and a number formed by interchanging the digit is 110, if 10 is subtracted from the first number the new number is 4 more than 5 times the sum of the digits of the first number, find the first number, isme aapne original number aur reverse number karke karna hai, hurry up start doing, see whether you get 64 or not, then I will discuss this, hurry up। मैम आपकी वॉइस नहीं आ रही। आई वाज सेइंग दैट इट इज अ ट्रिकी क्वेश्चन, ठीक है, सो आई हैव ट्राइड टू सॉल्व, उसके बाद इसकी इक्वेशन काफी लंबी बनती है, जो टाइप अभी हमने नहीं डिस्कस की है, तो जो क्वेश्चन को सॉल्व करना चाहते हैं तो वो फ्री टाइम में अपना करें, कोशिश करें, द आंसर इज 64, otherwise you can leave such question, fine, now see the other question,
No need to waste time for all the students for this question. छोड़ दो बेटा, आपको मैंने ये डिजिट्स वाले क्वेश्चंस करवाए हैं, अगर तो सिंपल वाले आएंगे। इसमें जो सेकंड इक्वेशन इन्होंने दी है ये काफी ट्रिकी सी है, तो सॉल्व करने में टाइम लगेगा, उसको आप खुद कर सकते हैं बाद में। एक आगे आइए, इक्वेशन ऑफ द लाइन पैरेलल टू एक्स एक्सिस एंड 6 यूनिट्स अबव द ओरिजिन, दैट इज 6 यूनिट्स अबव द ओरिजिन मींस वाई पे है, तो वाई इज इक्वल टू 6, सेम क्वेश्चन वी हैव डिस्कस्ड। नाउ I will open the questions in which the answers are not given, so you can solve. See, beta. Start doing question number one. The sum of two numbers is 8, and the sum of their reciprocal is 8/15. Find the numbers. Do the first question. Look on the board, everyone. What they are saying? The sum of two number is 8. X plus y is 8 and the sum of their reciprocal means अगर हम उनका reciprocal करते हैं 1 by x, ये x क्या होता है? X by 1 and the sum of their reciprocal is 8/15. We have to find the numbers means we have to find the value of x and y. Now see. How to find? यहां से अगर हम एलसीएम लें, एक्स वाई इज दी एलसीएम, और व्हाट वी कैन डू, एक्स इज इक्वल टू 8 - y, इसको लिख सकते हैं 1/x प्लस x की वैल्यू क्या आ गई 8 - y। इफ यू रिमेंबर यू हैव डन दिस टाइप ऑफ सम इन योर 8th क्लास, इक्वेशंस का चैप्टर था, x की वैल्यू क्या है 8 - y, मैंने 8 - y x को 8 - y के साथ क्या कर दिया, रिप्लेस कर दिया। नाउ वी कैन टेक द एलसीएम, एलसीएम इज व्हाट 8 - y एंड y, यहां 8 - y है क्या नहीं है, y, तो ऊपर y आ जाएगा, प्लस यहाँ y है क्या नहीं है 8 - y, so in the numerator we will get 8 - y that is equal to 8/15. So now y get cancelled, 8/8 - y into y is equal to 8/15, ये 8 भी कट जाएगा, चाहे क्रॉस मल्टीप्लाई करके काट दो, ठीक है, मतलब 15 × 8, फिर इसको ले जाओ, ये सारा 8 के साथ ब्रैकेट पूरी मल्टीप्लाई होगी तो ये कट जाएगा, क्या बचेगा ऊपर 1, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे 15 = 8 - y × y, 8y - y, so this is the quadratic equation, कैसे सॉल्व करेंगे इसको? मैं बता दो। हाँ जी बोलो। मैं एक और बारी बता दो। एक और बार बता देती हूँ बेटा। मैं एक और बारी बता दो। हमारे पास बेटा कंडीशन थी कि जो दो डिजिट्स हैं उनका सम क्या है 8, और उन्हीं दो डिजिट्स के रेसिप्रोकल का सम कितना है 8/15, तो मैंने लिखा x plus y is equal to 8 और उनके रेसिप्रोकल का सम कितना है 8/15। नाउ वी हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ x एंड y, कैसे निकालेंगे, या तो दोनों इक्वेशन को साइमल्टेनियसली सॉल्व करते हैं या एक इक्वेशन में से वैल्यू पुट करके दूसरी इक्वेशन में डालते हैं। जैसे मैंने क्या किया, मैंने y को उधर ले गई, x की वैल्यू क्या हो गई 8 - उसको मैंने यहां पुट कर दिया,
x is 8 minus y plus 1 by y, ये आ गया। फिर बच्चे हमने एलसीएम लिया, ये कंबाइंड है माइनस के साथ, तो एलसीएम क्या होगा, ये पूरा बायनोमियल इनटू y। इस पूरे एलसीएम को इससे डिवाइड करते हैं जब, तो ये 8, मतलब अगर एलसीएम में 8 माइनस वाई है और डिनोमिनेटर में 8 माइनस वाई है, तो न्यूमिरेटर में कौन सी चीज आएगी जो डिनोमिनेटर में नहीं है, एलसीएम में है लेकिन डिनोमिनेटर में नहीं है, वो क्या है, y। ऊपर y आ गया प्लस, यहाँ डिनोमिनेटर में y है और एलसीएम में दो चीजें हैं, तो y है कट गया, क्या बचा 8 माइनस y, तो प्लस 8 माइनस y इज इक्वल टू 8 बाय 50, y नेगेटिव y पॉजिटिव इट गेट कैंसिल, हमारे पास क्या बचा 8 ओवर 8 माइनस y इनटू y इज इक्वल टू 8 बाय 15। अब इधर देखो एक मिनट, अगर इसको मैं ऐसे सॉल्व करूं, 15 मल्टीप्लाई बाय 8 इज इक्वल टू 8 ब्रैकेट 8 माइनस y इनटू y, तो ये 8 इसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, 8 इसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, तो वो हम काट सकते हैं, कैसे काट सकते हैं, अगर ऐसे हो a मल्टीप्लाई बाय 7 इज इक्वल टू y मल्टीप्लाई बाय 7, क्या करते हैं 7 को इधर ले जाएं तो कट जाता है ना, तो मतलब अगर दो नंबर सेम दोनों साइड पे मल्टीप्लाई हो रहे हैं, ऐड या सब्ट्रैक्ट नहीं, तो हम उसको काट सकते हैं, ठीक है। इसी तरह से बेटा हमने अपनी क्वेश्चन को ट्रिकी ना बनाते हुए आपके न्यूमिरेटर्स में 8 था तो उसको काट दिया, जब काटा तो बचा क्या 1 ना कि 0, इस बात का आपने ध्यान रखना है, ठीक है। 1 बचा, उसके बाद हमने क्रॉस मल्टीप्लाई किया, 15 इज इक्वल टू 8 माइनस y इंटू y, ब्रैकेट खोली 8 इंटू y 8y माइनस y इंटू y y स्क्वायर, तो नाउ इधर देखो मैं इसको कैसे लिखूंगी, इस सबको उधर ले जाएंगे हम, 15 माइनस 8y प्लस y स्क्वायर इज इक्वल टू 0, 8y को इधर लेके गए तो माइनस 8y, y स्क्वायर को इधर लेके गए तो प्लस y स्क्वायर, दैट इज इक्वल टू 0, सो इट विल बी y स्क्वायर पहले लिख दिया माइनस 8y प्लस 15, दिस इज द क्वाड्रेटिक इक्वेशन एंड यू हैव सॉल्व द क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, अपने फैक्टराइजेशन में आपने किया है, कल भी करवाया था, स्प्लिटिंग द मिडल टर्म, कौन से दो नंबर्स हैं जिनका सम आएगा माइनस 8 और प्रोडक्ट आएगा 15, 5 एंड y स्क्वायर माइनस 5, माइनस 5 एंड माइनस 3 दोनों को सम करते हैं तो आता है माइनस 8 और दोनों को प्रोडक्ट करते हैं तो आता है 15, सो माइनस 3y प्लस 15 इज इक्वल टू 0, ये सारा आपको 8 में करवा रखा है बेटे, y कॉमन क्या बचा y माइनस 5, यहाँ से माइनस 3 कॉमन क्या बचा y माइनस 5 इक्वल्स टू 0, तो या y माइनस 5 y माइनस 3 इज इक्वल टू 0, y की वैल्यू या तो 5 आएगी या आएगी 3, सो अगर y 5 है तो x कितना होगा, इफ y इज 5 x इज 3, and if y is 3 from that equation x is 5, so what will be the two values, answer is a 5 and 3, jis marzi ko x le sakte hain jis marzi ko y le sakte hain, ye aapko pura maine ek minute ruko ha ye aapko maine pura solve kiya karaya kiya। अब दूसरा तरीका ये है कि आप ऑप्शंस लेके सॉल्व करो, कि 5 प्लस 3 8 है तो 1 बाय 5 प्लस 1 बाय 3 8 बाय 15 कौन से में आ रहा है, वो भी एक ऑप्शन, बोलो मैम हम ऐसे भी कर सकते हैं कि अब यहाँ पे हमें ऑप्शंस दी हुई हैं, तो
मैं तो भी कर सकते हैं कि सिर्फ फाइव और थ्री का ही एलसीएम 15 आता है, तो फिर फाइव और थ्री करेक्ट आंसर हो सकता है। क्यों फाइव और थ्री का ही सम एट आता है, सेवन और वन? नो मैम, फाइव और थ्री का जो वन बाय फाइव प्लस वन बाय थ्री होगा उसमें एलसीएम 15 ही आएगा। हाँ वो तो अब आपका माइंड, ये एक मेथड है क्वेश्चन सॉल्व करने का, ये ठीक है ना, हमें पता तो होना चाहिए कि आता कैसे है, बट आप वैसे भी कर सकते हो। हाँ कोई प्रॉब्लम नहीं, ये तो बाय चांस 5 बाय 15 एलसीएम है, वो भी एक मेथड है बेटा कि 5 और 3 डिनोमिनेटर में, तो आंसर ये ट्रिकी क्वेश्चन है, तो मतलब सॉल्व करके देखना पड़ेगा। ओके मैम, ऐसा है सॉल्व करके देखना मीन्स हमें जैसे अब पता चला, आपने बताया कि ऐसे हम कर सकते हैं, तो दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द मेथड, otherwise the correct method is this, but since we are doing MCQs तो जरूरी नहीं है ये सारा फॉलो करना, हम सीधा भी कर सकते हैं, मतलब जैसे आप कह रहे हो, हमें तो करेक्ट आंसर से मतलब है ना। सो फाइन स्टूडेंट्स, टाइम इज ओवर, सी यू इन द नेक्स्ट क्लास बेटा, टेक केयर।